आज हमारे पास है Hyundai क्रेटा, जिसका पिछला बम्पर 2 हिस्सों में टूट गया है। उसका हम प्लास्टिक वेल्डिंग करेंगे। वीडियो में आपने दिखाऊंगे कि कैसे प्लास्टिक वेल्डिंग होती है। काम करना है फुल बॉक्स का वेल्डिंग करोगे इस पर? वेल्डिंग करना है क्या काम कर दूंगा आप मुझे तो ये रेट दिखेगा सारे इनका काम यार। इसको हम प्लास्टिक वेल्डिंग की सहायता से करेंगे वेल्डिंग। इसको जो इस साइड का टुकड़ा है, इसको 2 हिस्सों में अलग अलग करके जब वेल्डिंग हो गई नहीं, दोनों एक साथ तो नहीं हो गई हैं, थोड़ी प्रॉब्लम आएगी। इसको अलग अलग करके फिर वेल्डिंग हो जाएगा। ये इस पर ना तो पेंट करेंगे ना ही कुछ, सिर्फ वेल्डिंग करके कलम लगाएंगे इस पर वाइट रंग की, फिर बम्पर बिल्कुल बढ़िया हो जाएगा।
देख सकते हो ब्लैक पार्ट तो बिल्कुल बढ़िया तरीके से फिट हो चुका है। अब बारी है वाइट पार्ट की, उसको भी अभी जोड़ते हैं। लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखियो, और वीडियो पसंद आया सब्सक्राइब जरूर कर लियो भाई, और कमेंट में बताइए कैसी लगी। हीटर का काम ये होता है, ये कंप्रेसर जो है हवा भेजता है आगे, और इसमें हीटर होता है तो ठंडी हवा को गर्म करके आगे भेजता है। इसी कारण है जो प्लास्टिक पिघल जाता है तो इसके ऊपर थोड़ा गीला दिया जाता है ताकि ये ठंडा हो जाए, ज़्यादा वो ना होए। ऊँची जगह पे बैठ जाता है ये, इसलिए गीला हाथ रखा जाता है इस पर। और ये दोनों पार्ट हमारे जुड़ चुके हैं। बाहर से तो ये पूरी वेल्डिंग हो चुकी है, अब अंदर से इसके तार लगेगी, प्लास्टिक वाली तार होती है जो, वो भी आपको आगे दिखाएंगे, वीडियो में ज़रूर बने रहियो। ये वाली तार होती है जो प्लास्टिक वाली वाइट होती है, इसके ऊपर लगा के हवा लगाई जाती है। फिर ये डबल तरीके से वेल्डिंग हो जाएगा, बाहर से भी और अंदर से भी, मजबूती भी डबल होएगी। और इसके नीचे सपोर्ट भी लगानी पड़ेगी ताकि आगे समस्या ना हो, टूटे ना। ये हमारा बम्पर बिल्कुल ही तैयार हो चुका है, इस पे बस फिट करना बाकी है, और मैं इस फ़ोन से रिकॉर्डिंग करता हूँ। इसको हमने फिट करने के बाद इसको ब्लेड से खींच दिया है ताकि इस पर सही तरीके से कलम लग जाए। इसको रबिंग के साथ करने के बाद हमने इस पर कलम भी लगा दी, और आप देख सको ही बिल्कुल बढ़िया हो गया है। 19-20 का फ़र्क लगा है, अगर ये टूटा हुआ है नहीं, बिल्कुल कोई दिक्कत को नहीं, फुल बढ़िया हो गया है। कमेंट में ज़रूर बता दिया आपने कैसी लगी, और सब्सक्राइब लाइक कमेंट जरूर कर दियो भाई। धन्यवाद।